कैसे हैं गाइस। सो गाइस आप लोग फुल सपोर्ट करें अपने भाई को, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को वॉच करें, ठीक है। तो अभी होम वर्कआउट कर रहे थे भाई, घर पे पुशअप मारे थे। तो यहाँ पे मैंने 100 से ज़्यादा पुशअप मार चुके हैं भाई। तो शाम को जिम, सुबह हम होम वर्कआउट। तो होम वर्कआउट में अपनी चेस्ट पे ज़्यादा ध्यान दें, चेस्ट पे, कि फिर वहाँ जंबल नंबर मारते हैं, फिर और कुछ नहीं करते हैं। तो इस वीडियो को पूरी लाइक करना है, ठीक है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करना, ठीक है।